वेलकम बैक अनदर ब्लॉग। आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ और आज कहीं घूमने जा रही हूँ। कहाँ जा रही हूँ और किसके साथ जा रही हूँ मैं आपको थोड़ी देर में बताती हूँ। एक नमूना तो यहाँ आ गया और दूसरी नमूनी वहाँ पर खड़ी है। तो चलते हैं अपने डेस्टिनेशन प्लेस की ओर और आपको भी दिखाते हैं। बस आती है तब तक के लिए मैं आपको आज का मौसम दिखा देती हूँ, यहाँ का व्यू दिखा देती हूँ और अपना आउटफिट दिखा देती हूँ। जोगी बाईपास पहुंच चुके हैं और इसकी हालत देखिए खराब हो चुकी है। मैं शॉप से प्रसाद ले रही थी। अभी हम जटोली मंदिर पहुंच चुके हैं जो सोलन है। तो मैं आपको दिखाती हूँ मंदिर का व्यू और देखते हैं, चलते हैं मंदिर को। अभी मैं भी पहली बार आई हूँ, हम सब पहली बार आए हैं तो दर्शन वगैरह करके मतलब अंदर से बाहर आ गए हैं क्योंकि अंदर फ़ोटो लेना या वीडियोस बनाना अलाउड नहीं है, इसीलिए यहाँ पे हम फोटोग्राफी करेंगे मंदिर के बाहर। मंदिर परिसर में घूम रहे हैं, इधर उधर टहल रहे हैं। आपको भी दिखाते हैं थोड़ा बहुत व्यू इधर का। मंदिर आ गए हैं। ये शिव और पार्वती का मंदिर है। मुझे लगा था कोई देवी का मंदिर होगा, मतलब कोई माता का मंदिर होगा। नहीं, कोई देवी का मंदिर नहीं, शिव और पार्वती का टेंपल है। तो अगर आपको भी आना होगा तो सोलन से 3 किलोमीटर आगे है, बस स्टैंड से सीधा आगे। परिसर से बाहर आ गए हैं, अब हम घर की ओर जाएंगे। रास्ते में देखते हैं कहीं रुकते हैं तो आपको भी बताएंगे। सोलन से सीधा बस स्टैंड से 3 किलोमीटर आगे की ओर आ सकते हैं। सारी डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप चेकआउट कर लीजिएगा कि मंदिर कहाँ है, किस जगह पे है। तो मुझे तो यहाँ आके बहुत अच्छा फील हो रहा है क्योंकि बहुत ओल्ड टेम्पल है, बहुत पुराना मंदिर है और यहाँ पे मतलब जो कलाकृति हुई है बहुत अच्छे तरीके से, बहुत बारीकी से की गई है। अगर आप भी कभी हिमाचल प्रदेश के सोलन ज़िला में विज़िट कर रहे हो या शिमला जा रहे हो तो प्लीज़ यहाँ ज़रूर विज़िट कीजिएगा। बहुत अच्छा प्लेस है, मन को शांति सी मिलती है ऐसे प्लेस में आके, तो आप भी विज़िट कीजिए। मंदिर से घर की ओर आ ही रहे थे और रास्ते में बहुत तेज़ भूख लगी और इसलिए हमने खाना खा लिया यहाँ कंडा घाट में और यहाँ की फेमस बेसन की बर्फ़ी ले ली और ये बहुत ज़्यादा फेमस है। अगर आप भी यहाँ सोलन डिस्ट्रिक्ट से आते हो तो प्लीज़ इससे टेस्ट ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। और हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।